Alright, so hey guys, what's up? This is Ankit back again with a new video. Okay guys, मुझे पता है वीडियो बहुत दिनों के बाद आ रहा है बिकॉज मैं कुछ चीज़ों में बिजी हो गया था जिस वजह से मैं वीडियोस नहीं डाल पाया. बट आई मेक श्योर कि अब से मैं कंसिस्टेंटली वीडियो डालता रहूँ. ओके डूड, तो मैं कुछ दिनों पहले गोवा के वन ऑफ द हॉन्टेड प्लेसेस डी मेलो हाउस गया था. इससे पहले कि मैं तुम लोगों को दिखाऊँ मैंने जो भी रिकॉर्ड किया वहाँ पर, ये जान लेते हैं कि ये घर कैसे हॉन्टेड हुआ. तो इस घर में दो भाई रहते थे जो एक दूसरे से प्रॉपर्टी के लिए लड़ते रहते थे. तो एक दिन जब दोनों भाई एक दूसरे से लड़ रहे थे प्रॉपर्टी के लिए, एक भाई ने दूसरे भाई को गलती से मार दिया और उसे उसी घर के बैकयार्ड में जला दिया. फिर कुछ दिनों के बाद जब दूसरे भाई को रियलाइज़ हुआ कि उससे बहुत बड़ी गलती हो चुकी थी, उसने उसी गिल्ट में आके सुसाइड कर लिया उसी घर में. फिर कुछ महीनों के बाद जब उनके फैमिली मेम्बर्स ने वो प्रॉपर्टी बेचने की कोशिश की, वो सारे के सारे फैमिली मेम्बर्स एक कार एक्सीडेंट में मर गए. तो यही था स्टोरी इस घर का. तो आओ गाइस, मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ जो भी मैंने रिकॉर्ड किया वहाँ पर. ओके डूड, तो मैंने पूरे रूम्स का राउंड मार लिए. मेरे को उतना डरावना नहीं लगा कॉज मैं सुबह आया हूँ. तो वही. ओके डूड, तो ये रूम थोड़ा डरावना लग रहा है. ओके, मेरे को अंदर घुसने के लिए डर लग रहा है. ओके, let's take risk and go. Okay dude, ये रूम टोटली डरावना है. ओके गाइस, तो मैं घुस ही गया. पहले थोड़ा सा डर लगा लेकिन अब इतना डर नहीं लग रहा है. वैसे हॉन्टेड डरावना तो है लेकिन इट्स नॉट उतना डरावना जितना क्रिकिंग चर्च था जब हम गए थे. मेरे को स्टेयर्स नहीं मिल रहे ऊपर जाने के लिए. ओके, तो गाइस इतना ही था डी मेलो हाउस का. ओके गाइस, तो वीडियो में बस इतना ही था. आई होप यू गाइस एंजॉयड दिस वीडियो. इफ यू गाइस डिड, मेक श्योर यू सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन, स्टे ट्यून्ड.